Hi, hello friends, welcome to Pulse Excel. So today in this session we are going to discuss our most important reagent from organic chemistry concept, that will be your Grignard reagent. Okay, so before start with this session, first we should aware about the some basic key points regarding this particular reagent, and then we came to know the exact what is the role of this reagent in your organic chemistry chapters. Okay, so these are the key points. So the structure or formula for this Grignard reagent should be your RMGX. So basically these are the your organomagnesium halides compound. Now why it is called as an organometallic compound, student? Because whenever your metal, okay, it is going to be directly linked to the carbon, okay, that particular compound is known as what, your organometallic compound. So the total overall the name of this particular compound will be the organomagnesium halides. Okay, now over here in this structure of formula, the R, that will be considered as your alkyl group, any alkenyl, alkynyl or aryl group. Okay, and whereas the X will be considered as any halide group, means your chlorine, bromine and the iodine, that you should understand. Second reason is that in your Grignard reagent, the main key point that will be, these are the actually strong sources of your nucleophilic carbon. Now why it is going to be a strongest nucleophilic carbon we are going to be considered? The reason is that since the electron negativity of your magnesium and the carbon are going to be widely different. Okay, so they are basically considered as what, your polar compound, because here the metal, okay, that is going to be considered as a highly electropositive. So that's why this metal and carbon polarity means they are going to be placed the higher electron density on the carbon. So that's why these are considered as what, your strong sources for the nucleophilic carbon. Now after discussion of this total Grignard reagent, we came to know that how we are going to be prepare the Grignard reagent. Hum log uska preparation dekhenge. Then we are going to be understand the mechanism when this reagent will be reacting with any other substrate. So, unka mechanism kaise hoga? And then we start with our lots of examples that how we are going to be dealing with your this Grignard reagent. So, just take a look. These are the preparations. So, now to prepare your Grignard reagent, first of all, we are going to take the substrate as your alkyl halides. Okay. Now, then this alkyl halide, okay, are going to be reacting with your magnesium metal in the presence of your ether solvent, and then we will get over here RMGX. Now over here this structure actually has been a matter of discussion for a long time, that what is the exactly structure of this Grignard reagent, because sometime this reagent will be exist as a coordination complex with this ether solvent, means the RMGX, the Mg ke above and the below the Mg, there will be this ether solvent will be present as a complex compound, but we only considering this as a RMGX as a Grignard reagent. Okay, and another will be, we are also consider this as a polar compound because the electronegativity difference between the R and Mg group will be larger. So here if this bond will be break down, so we will get here R and MgX in a as a electrophile. So yahan par jo R minus jo mila hai, that is going to be considered as a carbanion. So that's why I am saying that your Grignard reagent will be the strong source of your nucleophilic carbon. Ab ye jo substrate ke sath reaction karega aage jaake, to sometime use hum log bolte hain nucleophilic addition reaction bhi. To ab hum logo dekhte hain, theek hai. So I am just going to be prepare over here student one of the chart. तो ये आपने ऑलरेडी आपके 11th और 12th स्टैंडर्ड में पढ़ा ही होगा, बिकॉज दिस आर द वेरी फेमस रिएक्शन, एंड ऑलरेडी यू ऑल्सो लर्न इन टू द ग्रेजुएशन लेवल ऑल्सो दैट व्हेन दिस Grignard reagent, ओके, आर गोइंग टू बी रिएक्टिंग विद द योर अल्डिहाइड, ठीक है, विद कीटोन, विद एस्टर, विद अमाइड ग्रुप, और वी कैन से विद नाइट्राइल ग्रुप, और वी कैन से इट्स इथर ग्रुप. सो द वॉट टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी कैरिड आउट. सो दीज आर द एक्चुअली विल आई एम गोइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड इन अ वेरी इजी वे, ठीक है. तो अब ये सबको पता होगा कि जब आपका Grignard reagent जो होता है आर गोइंग टू बी रिएक्टिंग विद एनी कार्बोनिल कंपाउंड, ठीक है, तो ये हमें फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पे कैसे मिलेगा, बिकॉज दीज आर द रिएजेंट, दीज आर योर सब्सटेंस, सो दे कंबाइन टुगेदर एंड देन फाइनली वी विल गेट योर प्रोडक्ट. सो टू गेट दिस फाइनल प्रोडक्ट फर्स्ट वी गो थ्रू द इंटरमीडिएट. तो ये बेसिक आपको सबको यहाँ पे पता है. तो ये सारी चीजें हमें कहाँ से पता चलेगा, फ्रॉम द मैकेनिज्म. सो हियर विल बी द मैकेनिज्म पार्ट. तो अगर मान लीजिए इफ यू हैव एनी टाइप ऑफ द कार्बोनिल कंपाउंड आपके पास है, ठीक है, और आपके पास ये Grignard reagent है, तो इन द फर्स्ट केस व्हाट विल हैपन, द बॉन्ड बिटवीन मैग्नीशियम एंड द कार्बन, मीन्स योर आर ग्रुप विल बी ब्रेक डाउन एंड दे आर गोइंग टू बी माइग्रेट टूवर्ड्स दी
carbon of your carbonyl group. Then the pi bond between the carbon and oxygen will be break down and coming to the head of the oxygen. तो ये पहले mechanism यहाँ पे हम लोग carried out करेंगे. Then here you will get what your magnesium means organo magnesium alkoxide as a intermediate. तो यहाँ पे आपको क्या मिला? Oxyanion मिला. MgX plus ये already यहाँ पर है, वो आगे जाके further यहाँ पे क्या होगा? Attach होगा. So this is how you are here you will get the tetrahedral carbon. Now further carried out the hydrolysis of this intermediate and finally you will get your alcohol. Okay, and these are your byproducts. So basically when your Grignard reagent, okay, are going to be reacting with any carbonyl compound, most of the time you will get as a major product will be the alcohol. So if we you are going to be look into it here, these will be your formaldehyde. So you will get the primary alcohol. अगर यहाँ पे R dash group attach होता है in the presence of aldehyde, then you will get secondary alcohol. Ketone है तो आपको यहाँ पे tertiary alcohol मिलेगा. Ester group है तो यहाँ पर भी आपको tertiary alcohol मिलेगा. But one more thing I am just going to be here clear you. When you are going to be reacting with your Grignard reagent, okay, to the substrate ester, तो पहले आपका जो ester group होता है वो convert होता है ketone में, and then that ketone again reacting with the Grignard reagent, and then finally you will get the tertiary alcohol. तो मैं आगे जाके आपको बताऊंगी कि that how the reaction will be completed. Then here will be the your amide group. यहाँ पे आपको again ketone मिलेगा, again ketone reacting with this and you will get alcohol. Cyanide group में first again you will get first ketone, then again alcohol, and finally ether, then again you will get aldehyde, and from aldehyde you will get alcohol. So basically whenever you are talking about the any Grignard reagent and any substrate from your carbonyl compound, ultimately end of the day you will get over here alcohol. अब यहाँ पे graduation level तक हम लोग यही देखते हैं कि हमारा Grignard reagent substrate के साथ जब react होता है तो हम लोग को यहाँ पे क्या मिलेगा as a major product, you will get only the alcohol. But there will be the some of the compounds where you will get the more further products. तो हम लोग जैसे कि आप अगर prepare करते हो कोई CSIR NET exam, गेट एग्जाम और सेट एग्जाम के लिए, तो हमें कुछ मोर डिफिकल्ट एग्जाम्पल्स भी आते हैं फ्रॉम दिस रिएजेंट, तो वो आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे. ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे मेन वन मोर की पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगी, दैट बीइंग अ न्यूक्लियोफिलिक इन नेचर मीन्स योर ऑर्गेनो मैग्नीशियम हैलाइड्स दैट अंडरगो वन टू एडिशन रिएक्शन टू द कार्बोनिल. अब वन टू एडिशन मतलब क्या होता है? सपोज दीज आर योर वॉट कार्बोनिल कंपाउंड. ठीक है, तो इसको मैंने पोजिशन दिया वन और इसको मैंने कंसिडर किया टू. ठीक है, आई एम जस्ट गोइंग टू बी गिव द नंबरिंग. तो दैट्स वी आर गोइंग टू से इट्स अ वन टू एडिशन रिएक्शन टुवर्ड्स यू व्हाट योर कार्बोनिल कंपाउंड. ठीक है, अब हम लोग एग्जैक्टली देखेंगे दैट हाउ दिस रिएक्शन विल बी कैरिड आउट. और इसके अलावा यहाँ पर और एक मैं चीज बताना चाहूंगी, दैट यूर Grignard reagent, ओके, मोर स्टेबल इन टू द इनर्ट कंडीशन, ओके, एंड दे आर गोइंग टू बी हाईली रिएक्टिव टुवर्ड्स यूर मॉइस्चर एंड एयर. ओके, सो बिकॉज ऑफ दिस रीजन जनरली योर Grignard reagent शुड नॉट रिएक्ट विथ एनी फंक्शनल ग्रुप्स लाइक योर कार्बोजिलिक एसिड, योर अल्कोहल, अमाइनो मीन्स NH2, या फिर जो आपके एसिडिक जो हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स होते हैं उसके साथ वो रिएक्शन यहाँ पे कैरी डाउन नहीं करता है. ओके, एंड वन मोर थिंग, सेकेंड रीजन इज दैट योर Grignard reagent, ओके, दैट कैन नॉट बी प्रिपेयर फ्रॉम द कंपाउंड विच कंटेनिंग एसिडिक हाइड्रोजन. ओके, तो ये दो चीजें यहाँ पर आपको याद रखनी, बिकॉज योर Grignard reagent विल बी द मोर रिएक्टिव टुवर्ड्स द मॉइस्चर एंड द एयर, एंड इट इज हाईली स्टेबल इन टू द इनर्ट कंडीशन. ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल स्टार्ट करूंगी एग्जैक्टली कि रिएक्शन हम लोग को यहाँ पे समझना कैसा है. ठीक है, तो सबसे फर्स्ट जो रिएक्शन यहाँ पर मैं आपको स्टूडेंट बताऊंगी, दैट विल बी योर सिंपल कार्बोनिल रिएक्शन. ठीक है, तो उसका यहाँ पर हम लोग मैकेनिज्म स्टार्ट करते. सपोज नाउ इफ द कार्बोनिल ग्रुप, आपका जो कार्बोनिल जो ग्रुप होता है, इफ इट इज गोइंग टू बी अटैच विथ एनी लिविंग ग्रुप. अब लिविंग ग्रुप मतलब आपके कौन से होते हैं स्टूडेंट? मान लीजिए कोई OR ग्रुप है या फिर कोई CL ग्रुप है. तो यहाँ पर मैं सबसे पहले जो मैं यहाँ पे आपको व्हील में बताया था वही मैं एग्जांपल आपको बताऊंगी. दैट व्हाट आई एम सेइंग, अगर आपके पास यहाँ पे कोई एस्टर ग्रुप होता है, ठीक है, तो वो एस्टर पहले रिएक्ट करेगा Grignard reagent के साथ, वो पहले कीटोन में कन्वर्ट होगा और फिर अल्कोहल में. अब ये कन्वर्जन कैसे हो रहा है, सो जस्ट टेक अ लुक. अब यहाँ पे मैंने लिया आर सी डबल बॉन्ड OR-, ठीक है, दीज आर माई कंपाउंड. अब यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट लिया आपका रिएजेंट RMgX. अब एग्जैक्टली इसमें रिएक्शन स्टूडेंट कैसे होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर जब आपके पास कोई लिविंग ग्रुप होता है, मतलब OR- है, ठीक
ठीक है, या फिर कोई इथाइल ग्रुप होता है, मीन्स फॉर एग्जाम्पल अब ओईटी मान लीजिए, या फिर अगर कोई क्लोराइड है, सो दीज आर द वॉट यू आर लिविंग ग्रुप. सो इफ द योर कार्बोनिल कंपाउंड ओके इट इज गोइंग टू बी अटैच विथ द लिविंग ग्रुप ओके देन द टेट्राहेड्रल अडक दैट कैन बी ब्रेक डाउन इन टू द युअर कार्बोनिल ग्रुप फर्स्ट एंड इन द सेकेंड स्टेप दे आर गेटिंग द युअर अल्कोहल कंपाउंड. तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा स्टूडेंट, फर्स्ट चेक द रिएक्शन दैट वॉट एग्जैक्टली हैपन. आर एम जी एक्स में से ये जो बॉन्ड है ठीक है, ये ब्रेक डाउन होगा और ये कहाँ पर आपका जाएगा, ये यहाँ पर होगा और ये बॉन्ड यहाँ पर जाएगा, मतलब वो पहले कार्बोनिल पे अटैक करेगा. सो आफ्टर गेटिंग द अटैक ओवर हियर व्हाट यू विल गेट हियर ओ, अभी यहाँ पे क्या होगा नेगेटिव एम जी एक्स जो ऑलरेडी आपका पॉजिटिव है वो आपको यहाँ पर एस एच यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है. ए यहाँ पर था आपका ओ आर डैश, अब जो ग्रुप यहाँ पे जो अटैच हुआ वो आपका कौन सा था यहाँ पे आर, अब मैं यहाँ पे उसको डबल डैश देती हूँ बिकॉज यहाँ पे ऑलरेडी दो आर है तो ये यहाँ पे मेरा अटैचमेंट हो गया ठीक है. सो यू विल गेट दिस एज अ इंटरमीडिएट. अब इन द नेक्स्ट स्टेप व्हाट विल हैपन, बिकॉज ऑफ द कार्बोनिल कंपाउंड्स हैविंग द लिविंग ग्रुप, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा लिविंग जो ग्रुप है वो यहाँ से क्या होगा डिटैच होगा ठीक है. सो इन द फर्स्ट इन द नेक्स्ट स्टेप व्हाट विल हैपन द बॉन्ड बिटवीन, अब ये जो प्लस माइनस है यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट बॉन्ड फॉर्म करेगा बराबर, तो ये यहाँ पे क्या होगा कमिंग टू डाउन एंड दिस लिविंग ग्रुप विल बी लीव्स द इंटरमीडिएट. तो आफ्टर दिस लिविंग दिस ग्रुप ये ग्रुप यहाँ से निकलेगा देन व्हाट विल हैपन यू विल गेट अगेन यहाँ पर आर सी डबल बॉन्ड ओ एंड आर डबल डैश ठीक है. तो अगर मान लीजिए कोई आपके पास कार्बोनिल कंपाउंड है विच इज अटैच विद द एनी लिविंग ग्रुप, सो इन दैट केस फर्स्ट यू विल नॉट गेट द अल्कोहल, आपको यहाँ पे कीटोन मिलेगा अगेन. अब इस कीटोन में हम लोगों ने क्या किया, फिर से मैंने डाला आर एम जी एक्स ठीक है जो मेरा ऑलरेडी है, फिर से क्या करेगा कार्बोनिल पे अटैक, फिर ये यहाँ पर चला जाएगा. सो इन द नेक्स्ट स्टेप अगेन यू विल गेट ओ नेगेटिव आर डबल डैश, अब ये है मेरा आर ठीक है ट्रिपल डैश, अब ये यहाँ पे बना मेरा एम जी एक्स ठीक है, फिर से इंटरमीडिएट मिलेगा. अब यहाँ पर इन द नेक्स्ट स्टेप व्हाट वी आर गोइंग टू डू द हाइड्रोलिसिस, अब मैंने यहाँ पे क्या किया हाइड्रोलिसिस. अब H3O प्लस का यहाँ पर मतलब होता है दैट योर एच प्लस एडिशन यहाँ पर होगा, मतलब एच प्लस विल बी प्रेजेंट ओवर हियर, सो फाइनली हियर यू विल गेट ओ एच आर डबल डैश एंड आर ट्रिपल डैश. सो फाइनली दिस इज हाउ यू विल गेट योर अल्कोहल फ्रॉम द एस्टर, मतलब व्हेनेवर आपको ये देखना है कि आपके कंपाउंड में वहां पे लिविंग ग्रुप है या नहीं. अब फॉर एग्जांपल मान लीजिए सेकेंड में कंपाउंड बताऊंगी, जैसे कि मैंने बताया था कि अगर कोई एसिडिक हाइड्रोजन आपके कंपाउंड में प्रेजेंट होता है तो देयर विल बी द वेरी डिफिकल्ट टू कैरी आउट द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, बिकॉज यहाँ पे एडिशन कैसे होता है, सपोज ना आई हैव द आर एम जी एक्स ग्रुप ओवर हियर, सो देन व्हाट विल हैपन, एसिडिक हाइड्रोजन का मतलब क्या होता है वेन एवर यूर हाइड्रोजन ओके आर गोइंग टू बी अटैच विद द हायर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एलिमेंट, लाइक फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन है या फिर कोई नाइट्रोजन है या फिर कोई हैलाइड ग्रुप होता है तो उसे हम लोग यहाँ पर बोलते हैं एसिडिक हाइड्रोजन. तो बेसिकली जब आपके कंपाउंड में ये जो मेरा कंपाउंड है इट इज वॉट यूर हाईली न्यूक्लियोफिलिक इन नेचर एंड समटाइम इट इज ऑल्सो एक्ट वॉज अ वॉट यूर बेस, सो यहाँ पर क्या होता है समटाइम द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन जो रिएक्शन होता है उससे पहले सबसे फास्ट जो रिएक्शन होता है वो आपका होता है एसिड बेस रिएक्शन. तो अब ये यहाँ पे मेरा एसिडिक हाइड्रोजन है, ये मेरा बेस कंपाउंड है ठीक है, तो यहाँ पे रिएक्शन क्या होगा द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट विल बी फर्स्ट एब्स्ट्रैक्ट टू द हाइड्रोजन जो मेरा एसिडिक हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे मेरा क्या होगा एसिड बेस रिएक्शन कैरिड आउट होगा. तो यहाँ पर जो है ये बॉन्ड यहाँ पर चला गया तो एम जी प्लस मिला, तो ये जो मेरा कार्बन आयन है ये क्या करेगा एब्स्ट्रैक्ट करेगा फ्रॉम एसिडिक हाइड्रोजन फ्रॉम द यूर सबस्ट्रेट, तो यहाँ पे मेरे मिलेगा अल्केन कंपाउंड, तो यहाँ पे सबसे पहले फॉर्मेशन होगा आर एच का और फिर रिमेनिंग मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा आर सी डबल बॉन्ड ओ ठीक है, यहाँ पर मुझे मिला एम जी एक्स ठीक है. सो दिस इज हाउ यू विल गेट द योर प्रोडक्ट. बट अगर मान लीजिए यहाँ पर आगे जाके आपका कोई कंपाउंड होता है हाइड्रोलिसिस किया तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा फिर से एसिड मिलेगा, तो दैट्स वाई अगर आपके पास यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन होता है तो सबसे पहले ये रिएक्शन कैरिड आउट होगा एंड देन दे आर गोइंग टू बी अटैकिंग ऑन टू द कार्बोनिल कंपाउंड. इसके लिए यहाँ पर सी आई एम गोइंग टू बी प्रिपेयर द चार्ट, यहाँ पर मैंने दिया था कार्बोनिल कंपाउंड में अल्डिहाइड कीटोन एस्टर अमाइड इथर एंड द नाइट्राइल ठीक है. सो दिस इज द रीजन दैट वाई दे आर गोइंग टू बी नॉट इमीडिएटली रिएक्टिंग विद द एनी एसिडिक हाइड्रोजन टाइप ऑफ द कंपाउंड, सो दीज आर द रीजन बिकॉज वहां पे आपका क्या होता है स्टूडेंट एसिड बेस रिएक्शन विल बी फर्स्ट टेकिंग प्लेस ठीक है और उसके बाद वो कार्बोनिक कंपाउंड पे अटैक करेगा. सो दीज आर द फर्स्ट रीजन. नाउ थर्ड रिएजेंट यहाँ पे आपको मैं रिएक्शन बताऊंगी,
ठीक है। अब बार समझ जो सपोज मान लीजिए ठीक है मेरे पास कोई ऐसे टाइप का कंपाउंड है ठीक है। अब ये मेरा कार्बोनिल कंपाउंड है बट अपार्ट फ्रॉम द कार्बोनिल कंपाउंड सपोज आई एम जस्ट गिविंग नाउ नंबरिंग ओवर हियर स्टूडेंट दीज आर द माई फर्स्ट कंपाउंड दीज आर माई सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ। अब कार्बोनिल कंपाउंड का ये जो मेरा पॉइंट है इसके बाद जो मेरा कार्बन आता है ये हुआ मेरा अल्फा कार्बन ये हुआ मेरा बीटा कार्बन। तो ये कंपाउंड बेसिकली हुआ मेरा स्टूडेंट अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड। अब अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड में भी यहाँ पर स्टूडेंट क्या होता है देयर विल बी द टू पॉसिबिलिटीज ओवर हियर व्हेन यू आर गोइंग टू बी एड द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ठीक है। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी कौन सी होती है एडिशन जैसे कि मैंने बेसिक लेवल पे आपने ग्रेजुएशन लेवल पे ये स्टडी किया होगा दैट बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियोफिलिक नेचर आपका जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता है वो रिएक्शन हमें कौन सा देता है वन टू एडिशन रिएक्शन। बट सपोज आपके पास अगर कोई अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड है तो यहाँ पर दो प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी होती है एक तो आपको वन टू एडिशन प्रोडक्ट मिलता है या फिर वन फोर कार्बोनिल प्रोडक्ट। अब वन टू मतलब क्या हुआ कि वो अटैक करेगा डायरेक्टली कार्बोनिल कंपाउंड पर एंड वन फोर का मतलब है वो अटैक करेगा ये कार्बन आयन पर। अब ये पॉसिबिलिटी कैसे यहाँ पर स्टूडेंट सबसे पहले तो यहाँ पे क्या होगा जब आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को इस टाइप के सब्सटेंस से रिएक्ट करते हो तो सबसे पहले तो यहाँ पे क्या होगा पॉसिबिलिटी ऑफ द स्ट्रक्चर विल बी ये है मेरा सब्सटेंस। तो अब यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट इन द फर्स्ट केस व्हाट विल बी द पॉसिबिलिटी कि ये जो मेरा नेगेटिव जो आयन है वो क्या करेगा आर जो मेरा नेगेटिव है ठीक है ये क्या करेगा ये यहाँ पर अटैक करेगा और यहाँ पर चला जाएगा ठीक है। दिस विल बी द माई फर्स्ट तो जिसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पे वन टू एडिशन ठीक है। और सेकेंड पॉसिबिलिटी यहाँ पर स्टूडेंट क्या होती है कि जैसे ही ठीक है ये जो मेरा बॉन्ड है ये यहाँ पे ब्रेक डाउन होगा तो ये जो मेरा पाई बॉन्ड है ये यहाँ पर ब्रेक होगा तो मुझे नेगेटिव आयन कहाँ पर मिलेगा कार्बन आयन ऑन टू द फोर्थ पोजिशन। तो जो मेरा ये कार्बन आयन जो है फ्रॉम द क्रिग्नार्ड रिएजेंट ठीक है वो कहाँ पर फिर अटैक करेगा इस कार्बन पर। तो यहाँ पर इसको हम लोग बोलते स्टूडेंट वन फोर एडिशन रिएक्शन एंड दिस विल बी द वन टू एडिशन रिएक्शन। अब मान लीजिए अगर मुझे स्ट्रक्चर मिलता है एग्जाम में तो मुझे ये कहां से पता चलेगा कि अब अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड में मेरा वन टू एडिशन कहां पर होगा वन फोर एडिशन कहां पर होगा। तो स्टूडेंट ये जो होता है कंसेप्ट आपका टोटली डिपेंड करता है हार्ड एसिड एंड द सॉफ्ट एसिड कंसेप्ट के ऊपर। तो आपने सुना होगा आप अगर देखते हो हार्ड एंड हार्ड कंपाउंड अगर रिएक्ट होता है या फिर सॉफ्ट एंड सॉफ्ट कंपाउंड अगर रिएक्ट होता है सो दे आर गेटिंग वेरी इजिली प्रोडक्ट कंपेरेटिवली योर हार्ड एंड सॉफ्ट कॉम्बिनेशन ठीक है। तो यहाँ पर जनरली क्या होता है जब आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को कंसीडर करते हो तो इसके बीच में जो आप मैग्नीशियम जो मेटल करते हो ये नेचर से कैसे है हार्ड होता है दैट इज कंसीडर एज अ हार्ड मेटल ठीक है। सो बिकॉज ऑफ दिस हार्डनेस जो आर ग्रुप यहाँ पर अटैच होता है तो ओवरऑल कंपाउंड जो आपको होता है वो होगा यहाँ पे हार्ड मेटल ठीक है। सेकेंड थी आप अगर पीरियोडिक टेबल देखते हो सो इन द पीरियोडिक टेबल व्हेन यू आर गोइंग टू बी मूव्स फ्रॉम लेफ्ट टू राइट ठीक है लेफ्ट टू राइट तो यहाँ पर क्या होती है इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी जो होती है वो यहाँ पर क्या होती है इंक्रीजेस होती है वेयर एज द साइज आर गोइंग टू बी डिक्रीजेस। तो क्या होता है पहले होता है आपका कार्बन नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन तो इसका मतलब क्या होता है ऑक्सीजन जो है आपका वो क्या है स्मॉलर इन साइज है बट उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी जो है कंपेरेटिवली कार्बन वो क्या यहाँ पर ज्यादा है बराबर। सो बिकॉज ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिफरेंस ये जो ऑक्सीजन ये यहाँ पर क्या बिहेव करेगा हार्ड तो ये जो कार्बोनिल ग्रुप है दैट इज गोइंग टू बी कंसिडर एज अ हार्ड ठीक है। अब ये यहाँ पर है कार्बन एंड कार्बन डबल बॉन्ड ना कार्बन आपका क्या है लार्जर इन साइज बस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो बिकॉज ऑफ दिस पार्ट कंसिडर एज ए सॉफ्ट पार्ट। तो अब रिएक्शन में क्या होगा दैट ग्रिग्नार्ड रिएजेंट विल बी कंसिडर एज अ हार्ड कंपाउंड ये डायरेक्टली कंपाउंड पे कहाँ पे एडिशन होगा आपका वन टू एडिशन होगा ठीक है। और अगर मान लीजिए कोई आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है अब ये ग्रिग्नार्ड जो रिएजेंट जो जनरली रिएक्शन हम लोग को किस में देता है वो कौन से सॉल्वेंट में रिएक्शन हमें देगा इथर में देगा या टेट्राहाइड्रोफिरोन जो होता है उसके सॉल्वेंट के साथ वो रिएक्शन देता है। बट सपोज मान लीजिए अगर आपका कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है मतलब ऑर्गेनो मैग्नीशियम हैलाइड अगर मान लो प्रेजेंट है आपका कॉपर आयोडाइड ठीक है मतलब कोई कॉपर आयोडाइड या फिर कोई मान लीजिए लिथियम टाइप ऑफ द कंपाउंड जो होता है उसके साथ अगर कोई रिएजेंट दिया हुआ है विन द प्रेजेंस ऑफ दिस सॉल्वेंट तो कॉपर का भी यहाँ पे नेचर क्या होता है कॉपर विल बी कंसिडर एज अ सॉफ्ट मेटल ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा द मैग्नीशियम जो है मेटल फ्रॉम द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दैट इज रिप्लेस विद दिस कॉपर मेटल तो अब ये क्या बनेगा सॉफ्ट नेचर का होगा बराबर। तो ये जो टाइप ऑफ जब आपको इंटरमीडिएट मिलेगा रिएजेंट मिलेगा तो वो आपको कौन सा प्रोडक्ट देगा यहाँ पे वन फोर एडिशन प्रोडक्ट मिलेगा बिकॉज अब ये आपका रिएजेंट क्या हुआ सॉफ्ट हुआ सो सॉफ्ट और सॉफ्ट के रिएजेंट के साथ रिएक्शन होने के
सात, आपको जो एडिशन यहाँ पे मिलेगा वो होगा आपका 1,4 एडिशन। तो यहाँ पे इस सॉल्वेंट का जो रोल है वो बहुत जरूरी है व्हेन यू आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट द हायर लेवल ऑफ द रिएक्शन ऑफ योर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो यहाँ पर क्या चीजें याद रखनी है, अगर आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ठीक है इथर सॉल्वेंट के साथ है या फिर टेट्राहाइड्रोफिरान के साथ है तो डेफिनेटली आपको वहां पे 1:2 एडिशन रिएक्शन ही मिलेगा, मतलब वहां पे कार्बोनिल कंपाउंड पे ही अटैक होगा। बट सपोज इन द केस ऑफ योर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट विल बी प्रेजेंट लाइक विथ योर कॉपर आयोडाइड और कॉपर मटेरियल के साथ अगर कोई एलिमेंट के साथ प्रेजेंट है तो वो हम लोग उसको सॉफ्ट कंसिडर करेंगे एंड देन सॉफ्ट एंड सॉफ्ट के रिएक्शन की वजह से आपको यहाँ पे कौन सा एडिशन मिलेगा, 1:4 एडिशन मिलेगा। ठीक है, अब एग्जैक्टली ये जो रिएक्शन होते हैं वो कैसे हो गए मैं वो आपको कुछ एग्जाम्पल थ्रू बताऊंगी कि सपोज अगर ये एग्जाम्पल्स आपको एग्जाम में आते ठीक है तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट कैसे मिलने वाला है। अब सपोज मान लीजिए स्टूडेंट आई हैव वन ऑफ द एग्जाम्पल ओवर हियर, मैं यहाँ पर ड्रॉ ही कर लेती हूँ तो आप मुझे बताओ कि यहाँ पे कंपाउंड आपको क्या मिलेगा। ये डबल बॉन्ड है, ये यहाँ पर है, अब यहाँ पर है मेरा फिनाइल ग्रुप ठीक है। सो दीज आर द व्हाट माय सबस्ट्रेट, अब ये मैंने जी मेरा सबस्ट्रेट, अब मेरा यहाँ पे रिएजेंट स्टूडेंट क्या है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। तो मतलब मान लीजिए यहाँ पर मैं समझती हूँ MeMgBr, अब यहाँ पे मैंने हेलाइड को Br लिया है, R ग्रुप मैंने मिथाइल कंसिडर किया और इसके साथ मैंने सॉल्वेंट लिया है कॉपर क्लोराइड ठीक है, और दूसरा जो रिएजेंट है इसके साथ और एक रिएजेंट मैंने डाला क्लोरीन ठीक है, और ये मेरा है फर्स्ट रिएजेंट, ये है मेरा सेकेंड रिएजेंट, अब ये दोनों इसके साथ रिएक्ट होंगे। तो मुझे अब इस तरीके से कुछ हायर लेवल के एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे नेट सेट और गेट के एग्जाम में, या आपको ग्रेजुएशन लेवल पर नहीं एग्जाम्पल्स होते तो अगर ऐसे डिफिकल्ट एग्जाम्स भी आते हैं तो हाउ यू आर गोइंग टू बी डीलिंग विद दैट, आई एम गोइंग टू बी सॉल्व योर ऑल द प्रॉब्लम्स ओवर हियर। अब सबसे पहले तो क्या होगा, ये जो मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है वो आपको देखना है कि कौन से सॉल्वेंट के साथ यहाँ पर प्रेजेंट है। सो डेफिनेटली यहाँ पर आपको टेट्राहाइड्रोफिरान नहीं दिया हुआ, इथर नहीं दिया, कॉपर इज अ सॉफ्ट मेटल, तो ये क्या करेगा मैग्नीशियम मेटल को यहाँ पे रिप्लेस करेगा। सो बिकॉज ऑफ दिस रिप्लेसमेंट द ओवरऑल जो मेरा कंपाउंड है वो क्या होगा यहाँ पे सॉफ्ट होगा। और आप अगर यहाँ पे कंपाउंड में देखते हो तो दिस इज माई फर्स्ट टू, ये थर्ड, ये मेरा अल्फा और ये मेरा बीटा यहाँ पर हाइड्रोजन है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड में अब यहाँ पे मेरा कौन सा एडिशन होगा स्टूडेंट, मैंने जैसे बोला अर्लियर केस में दैट 1:4 एडिशन विल बी टेकिंग प्लेस ओवर हियर ठीक है। तो 1:4 एडिशन में यहाँ पे स्टूडेंट क्या होगा, द बॉन्ड बिटवीन ए जो बॉन्ड है ये यहाँ से ब्रेक होके यहाँ पर आएगा, ये बॉन्ड ब्रेक होके यहाँ पर आएगा ठीक है। तो एज ए इंटरमीडिएट अब मुझे यहाँ पे स्टूडेंट बताओ क्या मिलेगा कंपाउंड, ये यहाँ पर चला गया तो ये यहाँ पर आया तो ये यहाँ पर मुझे क्या मिला, ओ नेगेटिव मिला। तो फिनाइल एस से यहाँ पर प्रेजेंट ऑलरेडी है ही मेरा यहाँ पर कंपाउंड, बट अब यहाँ पे मेरा क्या हुआ प्लस आयन है। अब प्लस यहाँ पर आया वहां पे मेरा क्या करेगा, जो मेरा कार्बन आयन यहाँ पर कौन है, मिथाइल ग्रुप विल बी माय कार्बन आयन बराबर, बिकॉज यहाँ पर आपका ये क्या है पार्शियली पॉजिटिव, ये पार्शियली नेगेटिव है बराबर। तो MgBr जो ग्रुप है मेरा ऑलरेडी प्रेजेंट वो यहाँ पर आएगा और ये जो मेरा कार्बन है जो मिथाइल ग्रुप है, अब यहाँ पर जब आप मिथाइल का अटैक यहाँ पे शो करेंगे सो यू मस्ट हैव टू सी द कायरलिटी ऑफ योर सबस्ट्रेट। अब यहाँ पर फिनाइल जो ग्रुप है मेरा बल्की ग्रुप है तो आप दैट कार्बन हैविंग द टेट्राहेड्रल इन नेचर, सो बिकॉज ऑफ दिस बल्कीनेस ग्रुप जो आपका कमी जो ग्रुप आ रहा है मतलब जो मिथाइल जो ग्रुप यहाँ पर जब अटैक करेगा दैट इज गोइंग टू बी अटैक फ्रॉम द अबव साइड, तो यहाँ पर अल्टीमेटली जो फिनाइल ग्रुप है ये कहाँ पर चला जाएगा आपका डाउन में चला जाएगा। तो ये आपको यहाँ पे मिथाइल का जो प्रोडक्ट मिलेगा वो कैसे मिलेगा, यहाँ पे आपको OMgBr फिनाइल और ये कहाँ से होगा अबाव अटैक होगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा मिथाइल। तो ये यहाँ पे आपको उसकी सिमेट्री भी देखनी है ठीक है। अब इन द नेक्स्ट केस आफ्टर द एडिशन ऑफ दिस, तो यहाँ पे मुझे उन्होंने एसिडिक मतलब सॉरी हाइड्रोलिसिस करने के लिए नहीं बोला, जनरली हम लोग जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट देखते हैं ठीक है एट द ग्रेजुएशन लेवल तो आपको रिएजेंट क्या दिया जाता है, MeMgBr दिया जाएगा, टेट्राहाइड्रोफिरान यहाँ पे सॉल्वेंट होगा और नीचे होगा इन द सेकेंड स्टेप हाइड्रोलिसिस मतलब आपको HCO+ दिया जाएगा, तो यहाँ पे आपको अल्कोहल मिलता है बराबर। अब इन दिस केस व्हाट दे आर जस्ट सपोज टू प्रोवाइड द दिस कंपाउंड है, तो यहाँ पे हाइड्रोलिसिस नहीं होगा तो यहाँ पे आपको कुछ अल्कोहल मिलने वाला नहीं ठीक है। तो इन द नेक्स्ट स्टेप व्हाट विल हैपन, यहाँ पर अब जो सेकंड कंपाउंड है यहाँ पे क्लोरीन इट एक्ट्स एज अ लिविंग ग्रुप, तो ये क्लोरीन यहाँ से अगर आपका रिमूव होता है ठीक है तो इमीडिएटली क्या होगा ये यहाँ पर ट्रांसफर होगा। तो अब ये जो मेरा रिएजेंट है इसके अब क्या है दो पॉसिबिलिटी है ठीक है, आइदर यू विल गेट दिस एज अ प्रोडक्ट और आइदर यू विल गेट दिस इज द प्रोडक्ट ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या है ये दो आपको यहाँ पर क्या मिलेंगे इलेक्ट्रोफाइल मिलेंगे एज सून एज यू आर गोइंग टू बी रिमूविंग द क्लोरीन बिकॉज दिस विल बी एक्ट्स एज अ वेरी गुड लिविंग ग्रुप ठीक है। अब ये जो मेरा इलेक्ट्रोफाइल जो ये
ठीक है, ये अब कहां पर अटैक करेगा वो हमें देखना है। तो इमीडिएटली यहां पर अब क्या होगा स्टूडेंट, दिस विल बी द नेगेटिव जो मेरा पार्ट है। इन दिस स्टेप व्हाट विल हैपन, ये जो मेरा बॉन्ड है ये यहां पे शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होके यहाँ पे शिफ्ट होगा। तो ये हुआ प्लस माइनस, ये हुआ मेरा प्लस माइनस। तो यहाँ पे मेरा क्या होगा स्टूडेंट, कार्बन आयन विल बी जनरेटिंग ओवर हियर। सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू बी शो यू दैट व्हाट प्रोडक्ट आई विल गेट ओवर। ये मुझे मिला नेगेटिव और ये मुझे मिला कार्बन आयन, ये यहाँ मेरा मिथाइल, ये यहाँ पे मेरा फिनाइल। अब यहाँ पर जब अटैक होगा तो मेरे पास अब दो इलेक्ट्रोफाइल है। सो दिस अटैक, हाउ दिस अटैक विल बी टेकिंग प्लेस, सो जस्ट टेक अ लुक। सो दिस विल बी माई फाइनल प्रोडक्ट। तो यहाँ पे मुझे मिला डबल बॉन्ड, यहाँ पे है मेरा मिथाइल, यहाँ पे है मेरा फिनाइल। तो यहाँ पे अब एडिशन किसका होगा, इस कंपाउंड का। तो जनरल स्टूडेंट क्या करते हैं, यहाँ पर ये कंपाउंड लिखते हैं और फिर यहाँ पे ये बॉन्ड देते। तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप अगर इस इलेक्ट्रोफाइल को डायरेक्टली अगर यहाँ पर अटैच करते हो तो योर आंसर शुड बी रॉन्ग बहुत टाइम ऐसे। तो आपको यहाँ पे पोजिशन देखना, ये मेरा जो प्लस पॉइंट है ये यहाँ पर फर्स्ट टू थ्री है, ठीक है। तो अगर ये मैं यहाँ पर देखती हूँ तो वन टू थर्ड कार्बन यहाँ पर नहीं, तो ये प्रोडक्ट आपका रॉन्ग होगा। तो ये इलेक्ट्रोफाइल आपको एज सच नहीं अटैच करना, बिकॉज यहाँ पर आपका कार्बन आयन है, ठीक है। तो फर्स्ट ये यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म होगा एंड आफ्टर दैट दिस विल बी कनेक्टेड एज दिस। तो ये हुआ मेरा फर्स्ट टू थ्री, सो वन टू थ्री, वन टू थ्री। सो दिस इज हाउ द अटैचमेंट शुड बी टेकिंग प्लेस। तो ये मेरा हुआ यहाँ पे फाइनल प्रोडक्ट। जब आपके पास अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड है तो आपका यहाँ पे कैसे होगा, वन फोर पहले तो एडिशन होगा एंड देन फाइनली यू विल गेट सच टाइप ऑफ द फाइनल कंपाउंड ओवर हियर। आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड कि अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है तो हमें उसके साथ किस तरीके से डील करना है, ठीक है। वन मोर मैं एग्जाम्पल आपको सॉल्व करके बताऊंगी ताकि आपका बेसिक यहाँ पे प्रॉपरली स्ट्रांग हो, और कोई भी एग्जाम्पल हो तो आप एग्जाम में उसको प्रॉपरली सॉल्व कर पाओ, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर मैं सेकेंड एग्जाम्पल लेती हूँ, दीज आर द माई कंपाउंड किटोनिल ग्रुप है यहाँ पर। अब ये सबसे ईजी है, ओके यहाँ पर मैंने मिथाइल ग्रुप लगाया है, यहाँ पर ये ग्रुप है, ठीक है। अब मान लीजिए कुछ इस तरीके का आपको कंपाउंड दिया जाता है और यहाँ पर मैंने दिया है एम ई एम जी बी आर। अब ये कंपाउंड जो है इथाइल टू मतलब डाई इथाइल इथर के साथ दिया हुआ है और यहाँ पर मुझे बोला है एच थ्री ओ प्लस, मतलब मुझे यहाँ पे इन द सेकेंड एग्जाम्पल बोला है एसिडिक वर्कअप, ठीक है। तो आप अगर देखते हो दोनों एग्जाम्पल्स में, मैंने जो अर्लियर एग्जाम्पल लिया था, जस्ट टेक अ लुक सी द डिफरेंस। रिएजेंट आप अगर देखते हो सो इन द बोथ द रिएजेंट यू हैव द अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल कंपाउंड ओनली द सबस्ट्रेट, बट द रिएजेंट दैट यू शुड एड इन टू द सबस्ट्रेट दैट विल बी डिफरेंट। मतलब ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ही है बट सॉल्वेंट जो है यहाँ पर डाइथाइल ईथर है, इन दिस केस यू आर गोइंग टू बी एड द कॉपर क्लोराइड। सेकेंड में यहाँ पे आपको हाइड्रोलिसिस करना है, मतलब एक्वस वर्कअप करना है, तो यहाँ पर मैंने आपको दूसरा कंपाउंड दिया था, सो दैट्स व्हाई यू विल नॉट गेयर गेटिंग ओवर योर अल्कोहल। बट अब इस केस में हाइड्रोलिसिस दिया मतलब डेफिनेटली यहाँ पे आपको अल्कोहल ही मिलेगा, दैट इज क्लियर, ये तो आपको पता है। अब हम लोग बात करते हैं मैकेनिज्म के बारे में। अब ये मैग्नीशियम यहाँ पे तो हार्ड ही कंसिडर करेगा बिकॉज कॉपर मेरा यहाँ पर है नहीं, तो यहाँ पे एडिशन कौन सा होगा स्टूडेंट, आपका वन टू एडिशन ही होगा यहाँ पर, दैट यू शुड कीप इन माइंड। अब वन टू एडिशन मतलब ये कहाँ पर अटैक करेगा स्टूडेंट, ऑन टू द कार्बोनिल कंपाउंड। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली प्रोडक्ट लिखती हूँ, तो यहाँ पर ऑलरेडी मेरा एम ई है, यहाँ पर है वन टू एडिशन मतलब ओ नेगेटिव एम जी बी आर, ये तो मुझे एस एच मिलेगा। और जो दूसरा मेरा कार्बन के ऊपर जो जाएगा ग्रुप वो होगा मेरा मिथाइल ग्रुप, ठीक है। तो ये हुआ मेरा वन टू एडिशन प्रोडक्ट इन द केस ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। नाउ आफ्टर दिस व्हाट विल हैपन स्टूडेंट ओवर हियर, एसिडिक जो मेरा वर्कअप होगा तो उसके बाद एच थ्री ओ प्लस मैंने जब उसमें ऐड कर दिया, ठीक है, तो ये यहाँ पर मुझे क्या मिला OH मिलेगा, यहाँ पर मुझे मिलेगा ना OH विल बी हियर व्हाट अगेन एक्ट्स एज अ व्हाट इन द एसिडिक, दे आर गोइंग टू बी मेकिंग एज अ वाटर न्यूक्लियोफाइल। तो ये मेरा बहुत अच्छा क्या होगा लिविंग ग्रुप होगा, तो ये H प्लस के साथ अगेन कंबाइन होगा, दे आर गोइंग टू बी लिव। तो यहाँ पर ये लिव होने के बाद इजिली सॉरी स्टूडेंट द नेक्स्ट स्टेप मुझे यहाँ पर फाइनल में प्रोडक्ट क्या मिलेगा, सो दिस बॉन्ड और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है यहाँ पर क्या होगा इमीडिएटली शिफ्ट होगा, सो आई एम गेटिंग द बॉन्ड ओवर हियर, ठीक है। और ये यहाँ पे मेरा मिथाइल ग्रुप और ये यहाँ पे मेरा मिथाइल ग्रुप, सो दिस इज हाउ यू विल गेट द लास्ट प्रोडक्ट विल बी दिस, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर क्या होगा स्टूडेंट फाइनल प्रोडक्ट होगा। तो इस तरीके से आपको एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल से यहाँ पे सॉल्व करने हैं कि मतलब मेरा रिएजेंट कौन सा और मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का यहाँ पे रोल क्या है, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल मैं आपको और एक बताऊंगी, सपोज मान लीजिए आपके पास कोई कार्बोनिल कंपाउंड है, ठीक है, और वो बल्की ग्रुप उसके साथ अटैच है, मतलब मान लीजिए यहाँ पे सी एच थ्री है, सी एच थ्री, सी एच थ्री,
CH3 ग्रुप अटैच है। अब इसमें मान लीजिए मैंने डाला MeMgCl, ठीक है, मैंने ग्रिग्नार रिएजेंट के साथ रिएक्शन किया। अब यहाँ पर क्या होता है, जब आप ये ग्रिग्नार रिएजेंट किसी बल्क कार्बोनिल कंपाउंड में उसको ऐड करते हो, तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये मेरा पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, तो मिथाइल का जो अटैक होता है डायरेक्टली टुवर्ड्स वन टू एडिशन यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता, जस्ट बिकॉज द कार्बोनिल कंपाउंड आर सराउंडेड बाय द बल्क ग्रुप। तो इन दिस केस देर विल बी द नो ग्रिग्नार रिएजेंट, मतलब यहाँ पे आपका रिएक्शन कैरिड आउट नहीं होता, मतलब ये जो रिएजेंट है यहाँ पे वर्कआउट नहीं करता। बट अगर सपोज मान लीजिए अभी जो ये मेरे पास जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर मैंने कोई बल्कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया, मतलब सपोज मान लीजिए मेरे पास अब फिनाइल है, ओके, CH2 MgCl, मतलब मान लीजिए मैंने कोई ऐसा बल्कि ग्रुप लिया। अब यहाँ पे ये क्या है, मेरा पार्शियल पॉजिटिव, ये हुआ मेरा पार्शियल नेगेटिव। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये बॉन्ड मैंने यहाँ पे ब्रेक कर दिया, ठीक है, तो इमीडिएटली ये बॉन्ड यहाँ से निकला। तो अब मुझे मान लीजिए यहाँ पर जो मेरा न्यूक्लियोफाइल जो निकलेगा वो मेरा यहाँ पे क्या होगा, H-, ठीक है, यहाँ पर था मेरा CH3- न्यूक्लियोफाइल। सो दीज आर दी माई टू न्यूक्लियोफाइल इन द अर्लियर केस, नाउ इन द सेकेंड एग्जाम्पल, ये मेरा सेकेंड एग्जाम्पल। तो H- जो मेरा ये जो न्यूक्लियोफाइल है कंपेरेटिवली CH3-, दैट शुड बी वेरी इजी टू अटैक ऑन टू द कार्बोनिल कंपाउंड। तो अगर मान लीजिए आपके पास अगर कोई ऐसे बल्कि ग्रुप है और आपका रिएजेंट भी यहाँ पर गिरना, जो रिएजेंट जो हम लोग यूज करें दैट इज ऑल्सो गोइंग टू बी बल्कि, तो यहाँ पर जो न्यूक्लियोफाइल जो मेरा रिलीज होगा इन दिस केस दैट विल बी द वेरी स्मॉल। तो ये यहाँ पे क्या करेगा, इजिली गोइंग टू बी अटैक ओवर हियर, और ये यहाँ पर मुझे ये प्रोडक्ट मिलेगा। सो इन द बल्कि केस, तो यहाँ पे जो मुझे प्रोडक्ट मिलेगा फाइनली वो मेरा यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, कार्बन ओ नेगेटिव और एच यहाँ पे अटैक होगा, क्योंकि यहाँ पर अब H- दैट न्यूक्लियोफाइल विल बी इजीली अटैक कंपेरेटिवली CH3 कार्बन आए, ठीक है। और फाइनली यहाँ पे जो मुझे प्रोडक्ट मिलेगा वो होगा यहाँ पे OH, ठीक है, यहाँ पर मेरे सारे मिथाइल ग्रुप अटैच है, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी चीज आपको याद रखनी की जो मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है दैट विल बी द लार्जर इन ग्रुप और स्मॉलर साइज का, और जो मेरा सब्सट्रेट है उसका भी नेचर यहाँ पे क्या है। सो इन दिस केस व्हेन यू आर H-, ओके, न्यूक्लियोफाइल विल बी रिमूव, तो यहाँ पर जो मुझे ग्रुप मिलेगा वो मेरा क्या होगा यहाँ पर फिनाइल CH2, तो ये यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, ये वाला कंपाउंड मिलेगा अलॉन्ग विद दिस अल्कोहल, दैट यू शुड रिमाइंड ओवर हियर। अगर मान लीजिए यहाँ पर मेरे पास कोई बल्कि ग्रुप नहीं है प्रेजेंट, सिंपल मेरे पास यहाँ पर मान लीजिए ये वाला कार्बोनिल कंपाउंड है एल्डिहाइड, एसिटाल्डिहाइड, ठीक है, और फिर मुझे अटैक करना, अगर ऐसा मेरे पास सब्सट्रेट अभी क्या है नॉट बल्कि इन साइज, अब सब्सट्रेट मेरा इजी है बट मेरे पास क्या है अभी जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है दैट इज गोइंग टू बी प्रेजेंट एज व्हाट यूर बल्कि ग्रुप, तो इन दैट केस यू हैव द टू न्यूक्लियोफाइल, एक तो आपको क्या मिलेगा H-, ये न्यूक्लियोफाइल मिलेगा, और सेकेंड जो है मेरा जो सेकेंड जो न्यूक्लियोफाइल है वो मेरा क्या होगा यहाँ पे फिनाइल CH2, ये भी तो मेरा न्यूक्लियोफाइल है बिकॉज दिस विल बी द माई पॉजिटिव पार्ट। तो इन दिस केस जब आपके पास ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बल्कि होता है बट आपके पास जो मेरा ये जो सब्सट्रेट है they are going to be lighter in size, तो वो मेरा weakest है, तो in that case there will be the two nucleophile possibility to attack onto the carbonyl compound, means your one to addition, तो यहाँ पर ये nucleophile भी attack कर सकता है और ये वाला nucleophile भी attack कर सकता है, ठीक है। so depending upon that what type of the substrate you have, ठीक है, and what type of the Grignard reagent, उनका भी nature यहाँ पे बहुत matter करता है that what type of the reaction you will get as the final product. I hope so in this example you should get clear idea about it, ठीक है। अब apart from the carbonyl compound, ठीक है, suppose मान लीजिए कोई amide type of the group है आपके compound में, तो वहां पे आपका reaction कैसे carried out होता है वो example मैं आपको अभी बताऊंगी। अब ये है मेरा NH2 को अभी मैंने replace किया, अगर मैंने NH2 यहाँ पर लिया तो hydrogen will be considered as what your acidic hydrogen, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने उसको methyl group से कन्वर्ट कर लिया। अब यहाँ पर मैंने उसमें क्या डाला, RMgX। अब मान लीजिए कोई तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मैंने इसमें ऐड कर दिया, तो यहाँ पर अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन है दैट वन टू कार्बोनिल एडिशन ही होगा बिकॉज कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं, कोई डबल बॉन्ड नहीं है, तो यहाँ पे मुझे स्टूडेंट प्रोडक्ट क्या मिलेगा, Me2N ऑक्सीजन, ये कंबाइन होगा MgX के साथ, और फिर हाइड्रोजन तो यहाँ पर ऑलरेडी है ही, बट ये क्या होगा R विल बी गोइंग टू बी अटैच ओवर ही, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पे टेट्राहाइड्रोकार्बन, मतलब ये मुझे इंटरमीडिएट, ये मुझे अडक्ट यहाँ पे मिल जाएगा। सो इन द नेक्स्ट केस H+ वाटर, या फिर हम लोग इसको H3O+ भी लिखते हैं, दोनों का मतलब सेम ही है, हाइड्रोलिसिस वर्कअप करने के बाद फाइनली जो मुझे प्रोडक्ट मिलेगा वो यहाँ पे मेरा क्या होगा, OH
सॉरी स्टूडेंट, ओ एच नहीं होगा ना, बिकॉज यहाँ पर अब आपको क्या मिलेगा स्टूडेंट, ये जो मेरा ग्रुप है इट इज एक्ट्स एज अ व्हाट, वेरी गुड लिविंग ग्रुप. तो ये जो बॉन्ड है यहाँ पर स्टूडेंट, इन द नेक्स्ट केस व्हाट विल हैपन, दिस ग्रुप विल बी कमिंग टू ओवर हियर और ये यहाँ पर चला जाएगा एंड देन हाइड्रोलिसिस विल बी कमिंग. तो NHME2 ये ग्रुप यहाँ से हट जाएगा और मुझे यहाँ स्टूडेंट मिलेगा कीटो, ठीक है. और यहाँ पे हाइड्रोजन था, यहाँ पे ग्रुप सॉरी मैं फिर से लिखती हूँ. तो आफ्टर द हाइड्रोलिसिस व्हाट आई विल गेट ओवर हियर, अल्डिहाइड मुझे पहले यहाँ पर मिलेगा, ठीक है. तो अगर मान लीजिए आपके पास कोई अमाइड ग्रुप होता है, सो फर्स्ट दैट इज गोइंग टू बी कन्वर्टेड इनटू द अल्डिहाइड, मतलब कोई कार्बोनिल कंपाउंड ही मिलेगा और फिर इसके बाद हम इसमें फिर से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट डालेंगे तो हमें ये यहाँ पे क्या मिलेगा, एज अ अल्कोहल मिलेगा, ठीक है. सो दिस विल बी द सेकेंड केस, अगर आपके पास कोई ऐसे टाइप का कंपाउंड होता है तो, ठीक है. अगर मान लीजिए कोई नाइट्राइल ग्रुप है आपके पास और मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करती हूँ चाहिए तो, सपोज मान लीजिए यहाँ पे मेरे पास बेंजीन है, ठीक है, उसके पास नाइट्राइल ग्रुप अटैच है और मैंने अब इसमें डाला RMGX, ठीक है. तो सिमिलर प्रोडक्ट आपको क्या मिलेगा इन द अडक्ट, ठीक है, यू विल गेट ओवर हियर व्हाट, नाइट्राइल ग्रुप है, बॉन्ड ब्रेक होगा, सो यहाँ पे होगा डबल बॉन्ड N. अब N के पास जो है पार्शियल नेगेटिव चार्जेस होगा तो MGX जो ग्रुप है व्हाटएवर वो यहाँ पर चला आएगा इसके पास, वो जो R ग्रुप है नेगेटिव दैट इज कमिंग टू ओवर हियर. तो ये इंटरमीडिएट अडक्ट आपको कहाँ पर मिलेगा, अगर आपके केस में कार्बोनिल के जगह पर कोई नाइट्राइल ग्रुप अटैच होता है, सो दैट दिस टाइप ऑफ द इंटरमीडिएट यू विल गेट एंड आफ्टर द हाइड्रोलिसिस इन द नेक्स्ट स्टेप ओवर हियर स्टूडेंट यू विल गेट द कीटोनिक ग्रुप, ठीक है. तो यहाँ पर इन द नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हाइड्रोलिसिस में द ऑक्सीजन विल बी टेकिंग प्लेस ऑफ द नाइट्रोजन एंड दिस ग्रुप विल बी रिमूव और फिर ये आपका अगेन रिएक्ट होगा RMGX के साथ और फिर आपको यहाँ पे फाइनली स्टूडेंट क्या प्रोडक्ट मिलेगा, OH एंड H. सो दिस इज हाउ वेन एवर यू आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट द एनी अमाइड टाइप ऑफ द नाइट्राइल टाइप ऑफ द ग्रुप, सो फर्स्ट दे आर गोइंग टू बी कन्वर्टेड इन टू द कीटोनिक प्रोडक्ट एंड देन अगेन दे आर गोइंग टू बी कन्वर्टेड इन टू द फाइनली इन द अल्कोहल. अगर मान लीजिए कोई हैलाइड टाइप ऑफ द कंपाउंड भी है, अभी सपोज मान लीजिए यहाँ पर MGX ये मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है और CO2 के साथ, अब ये जो है स्टूडेंट ऑलरेडी आपने 12th स्टैंडर्ड में स्टडी किया ही होगा कि अगर CO2 है तो यहाँ पे डायरेक्टली एडिशन आपका कैसे होगा, OMGX. तो ये आपको इंटरमीडिएट मिलेगा, ठीक है, एंड देन फर्दर निकले वाटर हाइड्रोलिसिस से आपको जो है यहाँ पर ये एसिड कंपाउंड का ग्रुप यहाँ पर आपको क्या होगा, फॉर्म होगा इन द केस ऑफ व्हाट यूर CO2 ग्रुप के साथ आप अगर रिएक्शन कैरिड आउट करते हो, सो यू विल गेट दिस इज द फाइनल प्रोडक्ट. इसके अलावा देर विल बी द सम ऑफ द रिंग ओपनिंग रिएक्शन ऑल्सो वी आर गोइंग टू बी कैरिड आउट विद द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मीन्स इपॉक्सीडेशन. अगर आपके पास कोई इपॉक्साइड ग्रुप है, मान लीजिए अभी मैंने यहाँ पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया MEMGBR, व्हाट आई एम टेकिंग MEMGBR यहाँ पर मैंने ले लिया, ठीक है, और अब मेरे पास कोई इपॉक्साइड कंपाउंड है तो इपॉक्साइड में जनरली यहाँ पे क्या होगा, द रिंग ओपनिंग विल बी टेकिंग प्लेस व्हेन यू आर गोइंग टू बी एड द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इनटू इट. तो आपको यहाँ पर जो इंटरमीडिएट जो मिलेगा वो इस तरीके से मिलेगा MGX, ठीक है. सो दिस विल बी इंटरमीडिएट एंड अगेन यू आर गोइंग टू बी कैरिड आउट H3O+ एंड फाइनली यू विल गेट ओवर हियर OH. तो यहाँ पे रिंग ओपनिंग मतलब क्या होगा, द लोन पेयर, सो दिस विल बी कमिंग टू ओवर हियर, ठीक है. तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, तो ये हुआ मेरा सॉरी स्टूडेंट, ये हुआ मेरा प्लस, यू नहीं नहीं स्टूडेंट MGBR बराबर, तो ये नेगेटिव होना चाहिए, तो दिस बॉन्ड शुड बी टेकिंग प्लेस लाइक दिस, ठीक है. तो ये हुआ मेरा O के पास यहाँ पे चलाएगा MGX एंड मिथाइल ग्रुप डायरेक्टली अटैच टू दिस रिंग एंड फाइनली हाइड्रोलिसिस के बाद आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, यू विल गेट द योर अल्कोहल एज ए मेजर प्रोडक्ट. सो दिस इज हाउ यू आर गेटिंग द एन नंबर ऑफ प्रोडक्ट वेन यू आर गोइंग टू बी डीलिंग विद द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट. अपार्ट फ्रॉम दिस देर विल बी द सो मेनी एग्जाम्पल्स आई एम जस्ट गोइंग टू बी गिविंग यू ओवर हियर दैट यू जस्ट सपोज टू सॉल्व. सपोज अब यहाँ पे मान लीजिए कोई फिफ्थ मेंबर रिंग यहाँ पर दिया हुआ है आपको, ठीक है. अब ये अल्फाबेट अनसेचुरेटेड कंपाउंड है, MGBR दिया हुआ है. अब देख लीजिए यहाँ पे मैंने सेकेंड जो रिएजेंट डाला है वो है आपका कॉपर आयोडाइड टेट्रामिथाइल सिलेन क्लोराइड जो है टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन सॉल्वेंट दिया हुआ है 87%. रिएक्शन कैरिड आउट कीजिए तो आफ्टर द कैरिड आउट द रिएक्शन यू विल गेट दिस इज द फाइनल प्रोडक्ट टेट्रामिथाइल सिलेन एंड दीज आर द प्रोडक्ट. तो ये प्रोडक्ट कहाँ से आया,
सो मैकेनिज्म मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है दैट हाउ यू आर गोइंग टू बी डीलिंग विद द फाइनल मैकेनिज्म पार्ट. आई होप सो स्टूडेंट दैट सो मेनी एग्जाम्पल आई एम गोइंग टू बी सॉल्व इनटू ऑल दिस एग्जाम्पल. अगर आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा सो नाउ दिस इज द टाइम टू टेस्ट योर सेल्फ क्वेश्चन. तो मैं आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन प्रोवाइड कर रही हूँ. आपको अगर ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कैसे सॉल्व करना है ये समझ में आया होगा तो ये एग्जाम्पल सॉल्व करके मुझे इसका आंसर आप कमेंट कर दीजिए. यहाँ पर जो मैंने रिएजेंट दिया है ग्रिग्नार्ड वो है फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड विथ कॉपर ब्रोमाइड विल बी योर सोल्यूशन. ठीक है 90% सो वॉट विल बी द प्रोडक्ट. तो कमेंट मी योर आंसर दैट वॉट इज द प्रोडक्ट यू विल गेट फाइनल ओवर हियर. एंड थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो. इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस. एंड इफ यू आर स्टिल एनी डाउट रिगार्डिंग दिस रिएजेंट दैट हाउ दिस रिएजेंट विल बी रिएक्टिंग विथ यूर एनी टाइप ऑफ द सब्सट्रेट देन यू शुड आस्क मी क्वेश्चन आई डेफिनेटली रिजोल्व यूर ऑल द प्रॉब्लम्स. वंस अगेन थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो. थैंक्स अ लॉट.